YouTube के अंदर आपको साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो आप उसे कैसे सही करेंगे, इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि यहाँ पे मैं इस तरह की नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए लेके आता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले YouTube आप क्रोम ब्राउज़र में यदि खोलते हैं तो आपको यदि वहाँ पे साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो उसे आप कैसे सही करेंगे, उसके लिए आपको सिंपल से अपने क्रोम ब्राउज़र को सबसे पहले प्ले स्टोर पे जाके अपडेट कर लेना होगा। ठीक है, यहाँ प्ले स्टोर पे जाएंगे और यहाँ पे आप डालेंगे क्रोम और इसे आप अपडेट कर लीजिए। ठीक है, जैसे ही मैं यहाँ पे इस तरीके से आ जाता हूँ, यहाँ पे क्रोम लिखा है या अपडेट होगा तो यहाँ पे आप इसे अपडेट कर लीजिए। उसके बाद आप सिंपल से इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे राइट हैंड साइड कॉर्नर बॉटम पे आपको 3 डॉट मिलेंगे, इस पर आप क्लिक करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा सेटिंग, तो सेटिंग पे आप क्लिक कर दीजिए। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा साइट सेटिंग, ये आप देख सकते हैं। अब इस पे आप क्लिक कीजिए। जैसे मैंने क्लिक किया, अब आप नीचे की तरफ चलते आएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलता है साउंड का, ये आप देख सकते हैं। ये आपका म्यूट हो सकता है तो इसे आप यहाँ से ऑन कर लीजिए, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से अगर आपको क्रोम ब्राउज़र के अंदर प्रॉब्लम हो रही है तब आपको ये करना है। और यहाँ पे आपको एक काम और करना है, अगर आपको एप्लीकेशन के अंदर प्रॉब्लम ये देखने के लिए मिल रही है तो आपको सिंपल से प्ले स्टोर पे जाके YouTube एप्लीकेशन को अपडेट कर लीजिए। ठीक है, YouTube को यहाँ से क्या करेंगे, अपडेट करेंगे। ठीक है, तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अपडेट के लिए मांग रहा है, तो यहाँ पे आप सबसे पहले अपने YouTube को यहाँ से अपडेट कर लीजिए। तो चलिए यहाँ पे मैं सबसे पहले इसे अपडेट कर लेता हूँ। जैसे YouTube एप्लीकेशन अपडेट हो जाएगी उसके बाद यहाँ से आप बैक जाएंगे। ठीक है, बैक जाने के बाद आपको फिर से देखना है, अगर आपका वॉइस आने लगा है, यानी कि आपका नहीं YouTube की वीडियो का वॉइस आने लगा है तो अच्छी बात है। नहीं आ रहा है तो आपको आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो सही से वर्क नहीं कर रहा है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे प्ले स्टोर पर फिर से जाना होगा। यहाँ पे लिखना है वॉल्यूम बूस्टर, तो यहाँ पे वॉल्यूम बूस्टर देखेंगे। ये एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी होगी, बिल्कुल सिंपल सी एप्लीकेशन है। बस इसे आप ऑन परमिशन दे दीजिए। उसके बाद ऑटोमेटिक ये क्या करेगी, ऑटोमेटिक आपकी जो वॉल्यूम है वो इंक्रीज़ कर देगी। ठीक है, अगर आपका फिर भी सही नहीं हो रहा है तो आप जाके किसी दुकानदार को दिखाइए, उसका स्पीकर है उसे सही कराइए। बस यही तरीका है। फिलहाल इस वीडियो लेता हूँ विदा। जय हिंद, वंदे मातरम। लाइक से सब्सक्राइब जरूर करके जाइए। बाय।